ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਅਜੀਤ ਵੈਬ ਟੀਵੀ ਵੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਮੈਂ ਹਾਂ ਪਰਮਜੀਤ ਕੌਰ ਸੈਣੀ ਹਰ ਹਫਤੇ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਹਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਆਰ ਪਾਰ ਲੈ ਕੇ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਟੂਡੀਓ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਉੱਘੇ ਪੱਤਰਕਾਰ ਜਨਾਬ ਸਤਨਾਮ ਸਿੰਘ ਮਾਨਕ ਜੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਓ ਝਾਤ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਉਸ ਫੈਸਲੇ ਬਾਰੇ ਜੋ ਕਿ ਕਿਸਾਨ ਪੱਖੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜੀ ਹਾਂ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਝੋਨੇ ਮੱਕੀ ਅਤੇ ਦਾਲਾਂ ਸਮੇਤ 14 ਫਸਲਾਂ ਦੇ ਸਮਰਥਨ ਮੁੱਲ ਤੈਅ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਅਤੇ ਇਸ ਮੁੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰੀ ਵਾਧਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਵਹਿ ਰਹੇ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ 6ਵੇਂ ਦਰਿਆ ਬਾਰੇ ਅਤੇ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੁਆਰਾ ਕੀਤੇ ਗਏ ਵੱਡੇ ਐਲਾਨ ਬਾਰੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਦਿੱਲੀ ਬਾਰੇ ਜਿੱਥੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਨੂੰ ਬਦਲਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕੰਮਕਾਜ ਵਿੱਚ ਉਪ ਰਾਜਪਾਲ ਦਾ ਕੋਈ ਦਖਲ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ ਆਓ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ ਮਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੁਆਰਾ ਲਏ ਗਏ ਅਹਿਮ ਫੈਸਲੇ ਦੀ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਝੋਨੇ ਦਾਲਾਂ ਸਮੇਤ 14 ਫਸਲਾਂ ਦਾ ਸਮਰਥਨ ਮੁੱਲ ਤੈਅ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਝੋਨੇ ਦੀ ਫਸਲ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵਾਰ 200 ਰੁਪਏ ਪ੍ਰਤੀ ਕੁਇੰਟਲ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁੱਲ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਇਸ ਫੈਸਲੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਰਾਏ ਹੈ ਪਰਮਜੀਤ ਜੀ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਉਡੀਕ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਸੌਣੀ ਦੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਦੇ ਭਾਅ ਐਲਾਨੇ ਜਾਣ ਅਤੇ ਇਹ ਖਬਰ ਆ ਗਈ ਹੈ ਪਿਛਲੇ 10 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਬਿਨਾਂ ਸ਼ੱਕ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਝੋਨੇ ਅਤੇ ਹੋਰ ਸੌਣੀ ਦੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਦੇ ਭਾਅ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਲਾਨੇ ਆ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਆਮ ਕਿਸਮ ਦੇ ਝੋਨੇ ਦੇ ਭਾਅ ਵਿੱਚ 200 ਰੁਪਈਆ ਪ੍ਰਤੀ ਕੁਇੰਟਲ ਅਤੇ ਏ ਸ਼੍ਰੇਣੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਝੋਨਾ ਹੋਏਗਾ ਉਹਦੇ 'ਚ 180 ਰੁਪਏ ਪ੍ਰਤੀ ਕੁਇੰਟਲ ਦਾ ਵਾਧਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਫਸਲਾਂ ਦੇ ਭਾਅ ਆ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਵੀ ਚੋਖਾ ਵਾਧਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਭਾਅ ਐਲਾਨਣ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਹ ਦਾਅਵਾ ਵੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਲਾਗਤ 'ਤੇ 50% ਇਹ ਮੁਨਾਫਾ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਮਰਥਨ ਮੁੱਲ ਦੇਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਵਾਅਦਾ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਵੱਧ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਹ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਇੱਕ ਪੱਤਰਕਾਰ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਪਰਮਜੀਤ ਜੀ ਮੈਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਵਾਰ ਸੌਣੀ ਦੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਦੇ ਭਾਅ ਬਿਨਾਂ ਸ਼ੱਕ ਪਹਿਲੇ ਸਾਲਾਂ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਲਾਨੇ ਗਏ ਆ ਪਰ ਅਜੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਖੇਤੀ ਅਰਥਸ਼ਾਸਤਰੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਮੰਨਦੇ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਸਵਾਮੀਨਾਥਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਲਾਗੂ ਕਰਨ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜਾਂ ਇਹ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਗਤਾਂ 'ਤੇ 50% ਮੁਨਾਫਾ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਭਾਅ ਐਲਾਨਾਂਗੇ ਉਹ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਐਲਾਨੇ ਗਏ ਭਾਅ ਆ ਅਜੇ ਵੀ ਇਸ ਕਸਵੱਟੀ 'ਤੇ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਉਤਰਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੇ ਕੁੱਲ ਖਰਚੇ ਗਿਣਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਖੇਤੀ ਲਾਗਤਾਂ ਅਤੇ ਕੀਮਤ ਕਮਿਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹਦੀਆਂ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਜਦੋਂ ਖੇਤ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਜੇ ਜਦੋਂ ਬਿਜਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਵਢਾਈ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਸ ਸਮੇਂ ਦੀ ਉਹਦੀ ਮਿਹਨਤ ਹੀ ਗਿਣੀ ਜਾਂਦੀ ਆ ਜਦੋਂ ਕਿ ਕਿਸਾਨ ਫਸਲਾਂ ਨੂੰ ਪਾਲਣ ਲਈ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦਾ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਉਹ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਗਿਣੀ ਜਾਂਦੀ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਠੇਕੇ 'ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਕਿਸਾਨ ਜ਼ਮੀਨ ਵਾਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਠੇਕਾ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਉੱਚੀਆਂ ਦਰਾਂ ਵਾਲਾ ਹੁੰਦਾ ਪਰ ਜਦੋਂ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਕੋਈ ਭਾਅ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਕਰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਠੇਕੇ 'ਤੇ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਲਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਉਹਦੀ ਔਸਤ ਕੱਢ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਠੇਕਾ ਗਿਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਅਸਲ ਠੇਕੇ ਨਾਲੋਂ ਜਿਹੜਾ 2-3 ਗੁਣਾ ਉਹ ਘੱਟ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਸੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਝ ਗੱਲਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਖੇਤੀ ਅਰਥਸ਼ਾਸਤਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਭਾਵੇਂ ਜਿਹੜਾ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲਾਂ ਨਾਲੋਂ ਸੌਣੀ ਦੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਦੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਭਾਅ ਐਲਾਨੇ ਆ ਪਰ ਅਜੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਾਭਕਾਰੀ ਭਾਅ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਿਸਾਨ ਸੰਗਠਨਾਂ ਨੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਜਿਤਾਇਆ ਵਿਰੋਧੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਆਗੂਆਂ ਨੇ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇਹ 'ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤਾ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਇਹ ਕਿਹਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਕਿ ਲੋਕ ਸਭਾ ਦੀਆਂ ਆਗਾਮੀ ਜਿਹੜੀਆਂ 2019 ਨੂੰ ਚੋਣਾਂ ਹੋਣੀਆਂ ਉਹਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖ ਕੇ ਅਤੇ ਕੁਝ ਰਾਜਾਂ ਵਿੱਚ ਇਸੇ ਸਾਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਹੋਣੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖ ਕੇ ਅਤੇ ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਵੱਖ ਵੱਖ ਸੂਬਿਆਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਆ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਆ ਲਾਭਕਾਰੀ ਭਾਅ ਲੈਣ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਮਸਲਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸਥਿਤੀਆਂ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾਲੋਂ ਵਧੇਰੇ ਭਾਅ ਐਲਾਨੇ ਆ ਮਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਵਹਿੰਦੇ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ 6ਵੇਂ ਦਰਿਆ ਬਾਰੇ ਤਾਂ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਕਾਫੀ ਖਬਰਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈਆਂ ਕਿ ਚਿੱਟੇ ਦਾ ਨਸ਼ਾ ਕਰਨ ਕਾਰਨ ਤੇ ਟੀਕੇ ਲਗਾਉਣ ਕਾਰਨ ਕਾਫੀ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋਈ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਸ ਸਮੱਸਿਆ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਕਾਬੂ ਪਾਇਆ ਜਾਵੇਗਾ ਪਰਮਜੀਤ ਜੀ ਇਹ ਮਸਲਾ ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਦਹਾਕਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਧ ਕੇ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਪੜਾਅ ਤੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਇਹਦੇ ਲਈ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਰਾਜ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਰ ਵਿਰੋਧੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਅਤੇ ਸਮਾਜਿਕ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਧਾਰਮਿਕ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਲ ਕੇ ਇੱਕ ਮੰਚ 'ਤੇ ਆਉਣਾ ਪਏਗਾ ਇਹਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਪ੍ਰਭਾਵੀ ਨੀਤੀ ਤਿਆਰ
करनी पेगी। केंद्र सरकार नूं ये करना पवेगा कि जिहड़ा पाकिस्तान तो जां होर सरहदां तो जिहड़े पंजाब च नशे आ रहे आ उहनां नूं केंद्र सरकार रोके। पंजाब सरकार नूं ये करना पेगा कि जिहड़े पिछले दिनों तो दोष लग रहे आ, बहुत सारियां मिसालां सामने आ रही कि पंजाब दा जिहड़ा पुलिस ढांचा इहदे विच ही बहुत सारियां कालियां भेडां हैगियां जिहड़ियां नशियां दी तस्करी नूं उत्साह दिंदियां और जा जदों तस्कर फड़े जांदे आ ते पैसे लै के उहनां नूं छड्ड दित्ता जांदा बहुत सारे थानेदारां वल्लों जां पुलिस दे होर मुलाजमां वल्लों। सो पंजाब सरकार नूं देखणा पएगा कि पुलिस दे अंदर इहो जिहियां कालियां भेडां जिहड़ियां नशे दे तस्करां नाल मिली भुगत करदियां उहनां ते नज़र रखे ते उहनां नूं नत्थ पावे। जिस तरहां कि बठिंडे जिले विच पंजाब सरकार ने तुरंत कार्रवाई करदियां एक नशा तस्कर नूं छड्डण वाले जिहड़े थाने दे मुंशी ते एक SHO नूं जिहड़ा उन्होंने मुअत्तल किया अते उहनूं गिरफ़्तार भी कर लिया। इस तरह के सख्त कदम जिहड़े आ चुकने पैणगे क्योंकि पंजाब पुलिस नूं जिहड़े बहुत सारे गैर कानूनी काम धंधे चलाण ते उहदे लई पैसे लैण दी आदत पई हुई आ पिछले कई सालां दी ते इस रुझान नूं रोकणा पएगा। अगली गल आउंदी आ जिहड़ियां पंजाब दीआं धार्मिक समाजिक जथेबंदियां उहनां नूं इक लहर चलाउणी पएगी क्योंकि साडा जिहड़ा नौजवान आ दिशाहीण हो चुका ते इस करके उहनूं मुख धारा च लिआउण लई उहनूं समाजिक कदरां कीमतां नाल जोड़न लई साडीआं धार्मिक ते समाजिक जथेबंदियां नूं लहर चलाउणी पऊगी। इस तों इलावा परमजीत जी तुसीं वी जाणदे आ नवीं पीढ़ी इस वेले बड़ी मायूस है कि पंजाब दे अंदर रुजगार दीआं बहुत संभावनावां घट आ, देहाती खेत्रां च चंगी सिक्ख्या दे प्रबंध भी नहीं हैगे क्योंकि सरकारी स्कूलां दी हालत बड़ी खराब हो चुकी है, जिहड़ी प्राइवेट स्कूल कॉलेज है यूनिवर्सिटियां उन्हां सिक्ख्या बड़ी महंगी हो चुकी है। इस करके जिहड़े नौजवान है उन्हां दा एक वड्डा हिस्सा जिहदे कोल चंगी जिहड़ी सिक्ख्या है नहीं इस करके रुजगार दे समर्थ नहीं हो रहा। इहो जिहे नौजवानां नूं जिहड़े आ डिप्लोमे करा के कुछ कम धंधे सिखा के कम्मां ते लाउणा पएगा और पंजाब दे विच खेती आधारित संतां ला के रुजगार दे मौके बनाने पैणगे। इस तरह ये जिहड़ा नशियां दा रुझान आ जिहड़ा एक किस्म दा साडे पंजाब दे विच एक बदलवा जिहड़ा एक सिस्टम ही बन गया कि वड्डी पद्धर ते पिंडां दे पिंड जिहड़े आ नशेई हुंदे जा रहे ते हर रोज़ नौजवान मर रहे। एक बड़ी वड्डी महामारी दे रूप विच ये रुझान जिहड़ा उभरिया इहनूं नत्थ पाउण लई सानूं सारिआं नूं मिल के जिहड़ा कम करना पएगा। जे हुण असीं ये कम ना कीता ते फिर बहुत देर हो जाएगी। जिवें कि गल करिए पंजाब विच वधदे नशियां दी ते पंजाब दे मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने पिछले दिनी ऐलान कीता है कि पंजाब दी पुलिस दा डोप टैसट होएगा, इस फैसले बारे इस ऐलान बारे तुहाडा की कहना है? परमजीत जी मैं एक पत्रकार के तौर पर महसूस करदा कि मुख्यमंत्री का एक बहुत ही चंगा फैसला, पुलिस समेत सारे सरकारी जिहड़े अधिकारी आ उन्हां दे डोप टैसट होने चाहिए आ क्योंकि इस तरह दीआं शिकायतां मिल रही कि बहुत सारे पुलिस वाले भी चिट्टे समैक ते हीरोइन आदि नशे करदे आ। अजे अज ही एक मैं जिहड़ी आ फेसबुक ते वीडियो देखी आ एक पुलिस वाला जिहड़ा एक सड़क ते लिटिया होया उहदी पगड़ी किते पई आ आप किते पिया ते लोक उहदे दुआले इकट्ठे होए आ, एक किस्म दा तमाशे दा मंजर बणिया होया। सो इस तरह दे जिहड़े पुलिस वाले आ उन्हां जिहड़े कि खुद नशे खा रहे आ उन्हां तों आस नहीं की जा सकती कि वह नशियां नूं काबू कर सकणगे। इहो जिहे जिहड़े पुलिस वाले हैगे आ उन्हां दा भी इलाज कराया जाना चाहिए, उन्हां ते नज़र भी रखी जानी चाहिए है ते बाकी भी जिहड़े होर विभागां च भी जिहड़े सरकारी अधिकारी है जे वह वख वख तरह के नशे करते हैं तो लोगों नूं बेहतर सेवावां नहीं दे सकते। मुख्यमंत्री का यह फैसला बहुत शलाघाजोग आ, जिहड़ा हर सरकारी अधिकारी का चाहे वह किसी भी अहुदे ते बैठा है उहदा डोप टैसट होना चाहिए ता कि सानूं पता लग सके कि साडे जिहड़े सरकारी अधिकारी है वह सेहत के पक्षों किन्ने क जिहड़े ठीक ठाक हैगे आ ते ता कि ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦੇਣੀਆਂ ਉਹ ਠੀਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਕਣ। ਮਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਤਾਂ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਨੂੰ ਬਦਲਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕੰਮਕਾਜ ਵਿੱਚ ਉਪ ਰਾਜਪਾਲ ਦਾ 2-3 ਵਿਭਾਗਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਵਿਭਾਗ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਦਖਲ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ, ਇਸ ਫੈਸਲੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਰਾਏ ਹੈ? ਪਰਮਜੀਤ ਜੀ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਬਹੁਤ ਅਹਿਮ ਫੈਸਲਾ ਦਿੱਤਾ। ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਉਪ ਰਾਜਪਾਲ ਅਤੇ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਚੁਣੀ ਹੋਈ ਜਿਹੜੀ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਰਮਿਆਨ ਬੜਾ ਟਕਰਾਅ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ। ਇਹਦੇ ਕਰਕੇ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਕੰਮਕਾਜ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦਾ ਠੱਪ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਸੀਗਾ, ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਰਕਾਰੀ ਅਧਿਕਾਰੀ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਹੁਕਮ ਮੰਨਦੇ ਸੀ ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਰਾਜਪਾਲ ਸੀਗੇ ਜਿਹੜੀ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਫੈਸਲਿਆਂ 'ਤੇ ਮੋਹਰ ਲਾਉਂਦੇ ਸੀ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਬਣੀ ਹੋਈ ਸੀ।
इस सारी स्थिति के संदर्भ में ही सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया। सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही चंगा फैसला दिता, देश के संविधान की भावना के मुताबिक फैसला दिता। सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट किया कि देश के जिहड़ी आ पार्लीमेंट्री तर्ज की सरकार है, उहदे विच चुने हुए प्रतिनिधि उहनां दे ज़्यादा अधिकार हुंदे आ। इस करके जिहड़ा एक पुलिस, एक अमन कानून का मसला अते जमीनी मामले, इन्हां विभागां नूं छड्ड के होर सारे मामलों विच दिल्ली की चुनी हुई सरकार कानून बना सकती है, फैसले लै सकती है। जेकर राजपाल नूं दिल्ली सरकार के फैसलों नाल कोई मतभेद होवे तां इस संबंधी वह फाइल जिहड़ी आ राष्ट्रपति नूं भेज सकदे आ, राष्ट्रपति इहदे ते कोई अंतम फैसला जिहड़ा लै सकदा। जिस तरह उपराजपाल पहलां अपने कोल फाइलां ठप्प करके रख छड्डदे सीगे ते कोई फैसले नहीं लैंदे सी, उस तरह की स्थिति हुण नहीं होवेगी। पर फिर भी परमजीत कौर जी, अजे दिल्ली दे विच जिहड़ा ये जिहड़ा मसला आ पूरी तरह सुलझिया नहीं है, क्योंकि सवेर दी खबर है कि दिल्ली दे जिहड़े सरकारी मुलाजम आ, खास करके IPS IAS अधिकारी है, उन्होंने कहा असीं तां उपराजपाल का आदेश ही मन्नांगे, दिल्ली की सरकार का जिहड़ा आदेश है वह नहीं मन्नांगे, खास करके बदलियां दे मामले विच। लगता यह है कि यह मामला एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट कोल जाएगा तो सुप्रीम कोर्ट नूं इस संबंधी कोई आदेश देना पएगा। फिर भी सुप्रीम कोर्ट का जिहड़ा हुण फैसला आया इहदे नाल दिल्ली सरकार ते दिल्ली दे उपराजपाल विचकार जिहड़ा अधिकारां नूं लै के टकरा ते गलतफहमियां सीगियां वो काफ़ी हद तक दूर होईयां। ये जिहड़ा सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया बिना शक जमहूरीयत नूं मजबूत करन वाला फैसला है। मानक साहब, जे गल करिए गुआंढी देश पाकिस्तान की, तो 25 जुलाई नूं पाकिस्तान की कौमी असैम्बली दियां ते 4 राज्यां दियां असैम्बली चोणां होण जा रहियां ने, इन्हां चोणां बारे तुहाडा की कहना है? परमजीत जी, जिहड़ा पाकिस्तान दे विच जिहड़ी जमहूरीयत जिहड़ी आ वह इन्नी ज़्यादा मजबूत नहीं हैगी, पर हौली हौली जिहड़ी जमहूरीयत है वह पहलां नालों जड़ां जमा रही है। पिछलियां 2 सरकारां ने ही अपनी जिहड़ी आ 5 साल की जिहड़ी टर्म आ पूरी की है। पहली सरकार जिहड़ी सी पीपल्स पार्टी की सी, जिहड़े जरदारी जिहड़े सीगे उस वेले राष्ट्रपति सीगे, प्रधानमंत्री उन्हां दे समें च कई बदले, तो उस तो बाद हुण जिहड़ी आ नवाज शरीफ की अगुवाई विच पाकिस्तान मुस्लिम लीग की सरकार आ, इन्हें अपनी म्याद पूरी की है तो हुण जिहड़ियां चोणां हो रही। पाकिस्तान दियां चोणां दे बारे च जो खबरां आ रही हैं वो ये आ कि पाकिस्तान की फौज जिहड़ी आ उत्थे दी स्थापती आ, जिहड़ी फौज हमेशा पाकिस्तान की राजनीति च बड़ी शक्तिशाली रही है, उहदा जतन है कि पाकिस्तान दे विच अगले प्रधानमंत्री इमरान खान बन, उन्हां दी जिहड़ी पार्टी है तहरीके इंसाफ पार्टी वह चोणां जिते, तो इस गल नूं मुख रख के इस तब्दीली नूं यकीनी बनाउण लई वख वख तरहां नाल पाकिस्तान मुस्लिम लीग दे जिहड़े उम्मीदवार आ उन्हां नूं परेशान किया जा रहा। पहलां तां जिहड़ी सैनेट दी चोण समें जिहड़ी पीपल्स पार्टी ते तहरीके इंसाफ पार्टी नूं इकट्ठे करके पाकिस्तान मुस्लिम लीग दे उम्मीदवारां नूं जिहड़ा सैनेट दे विच हराया गया, उस तों बाद बलूचिस्तान दी असैंबली दे विच दल बदली करा के पाकिस्तान मुस्लिम लीग दी सरकार तोड़ी गई। इस तों इलावा वख वख तरह दे जिहड़े केसां च उलझा के पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ते उहदे उम्मीदवारां नूं निरउत्साहित किया जा रहा। असीं सारे जाणदे हां कि नवाज़ शरीफ नूं अयोग करार दे दिता सी उत्थे दी सुप्रीम कोर्ट ने, ते हुण भी जिहड़ा उत्थे दा अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो आ उहदे विच नवाज़ शरीफ ते उस दी लड़की मरियम शरीफ अते उहदे लड़कियां दे खिलाफ़ केस चल रहे आ। इस तों इलावा नवाज़ शरीफ दी इक इह भी समस्या आ कि उहनां दी जिहड़ी पत्नी आ वह लंडन दे विच कैंसर दी बीमारी नाल जूझ रही है। इस वेले भी मरियम शरीफ ते नवाज़ शरीफ उहदी सेहतजाबी दा ख्याल रखण लई वह लंडन विच आ गया। एक तरह नाल नवाज़ शरीफ दी जिहड़ी पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग है उहनूं अनेकां तरह दीआं समस्यावां दा सामना करना पै रहा। पाकिस्तान की जिहड़ी फौजी स्थापती है वह परदे दे पिछे तो चोणां विच इस ढंग नाल दखलअंदाजी कर रही है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ जिहड़ी आ वह चोणां ना जित सके। फिर भी देखांगे कि 25 जुलाई नूं किस तरह का फैसला आउंदा, पर पाकिस्तान दे जिहड़े सीनियर पत्रकार है ते पाकिस्तान दीआं जिहड़ियां बहुत सारीआं राजनीतिक पार्टियां वह महसूस कर रही कि फौज परदे दे पिछे तो जिहड़ा चोणां दे अमल च दखल दे रही है। मानक साहब, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला लिया है कि जिहड़ियां राज सरकारां आ वह कार्यकारी पुलिस मुखी नहीं नियुक्त कर सकदियां, उन्हां नूं फुल टर्म
पुलिस मुखी नियुक्त करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट का यह भी कहना है कि इस दे लई यूपीएससी संबंधित आईपीएस अधिकारियों के नावों का एक पैनल भेजेगा जिदे विचों राज सरकार अपने लिए पुलिस मुखी नियुक्त कर सकदियां ने। इस फैसले बारे थोड़ा की कहना परमजीत जी? मैं समझदा कि सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला तो ठीक है कि राज सरकार कार्यकारी पुलिस मुखी नियुक्त नहीं कर सकदियां, राज सरकारां नूं पूरी म्याद वाले पुलिस मुखी ही नियुक्त करने चाहिए आ, ते उहनां नूं जिहड़ा सा उहनां नूं 2 साल 3 साल जिन्ना भी ठीक समझदी आ राज सरकार उहनां नूं पूरी म्याद कमकार करन लई देनी चाहीदी आ तां कि उह अपनी कारगुजारी दिखा सकण। पर जिहड़ा इस फैसले का दूजा पक्ष है कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन जिहड़ा संबंधित राज सरकार नूं सीनियर आईपीएस अधिकारियों का पैनल भेजेगा तो राज सरकार नूं उहदे विचों ही जिहड़े आ पुलिस मुखी चुनना होएगा। मैं समझदा एक पत्रकार के तौर पर कि यह राज्यां दे जिहड़े अधिकार आ उहनां दे विच केंद्र का दखल वधाएगा, क्योंकि असी सारे जानते हैं कि भावें यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन एक अटोनमस बॉडी है संविधानक तौर पर, पर फिर भी जिस तरह की साडे देश च राजनीतिक शैली चलती है उहदे विच जिहड़ा केंद्र सरकार का दखल इन्हां अदारियां विच रहिंदा ही है। सो एक तरह नाल राज दे पुलिस मुखी नियुक्त करन दे मामले विच सुप्रीम कोर्ट दे इस फैसले नाल केंद्र सरकार दा दखल जिहड़ा उह बहुत वध जाएगा। इस लई जिहड़ा पुलिस मुखी चुनण दे अधिकार आ उह राज दी चुनी होई सरकार दे हत्थ ही होने चाहीदे। मानक साहब जे गल करिए सोशल मीडिया दी तां सोशल मीडिया लोकां नूं काफ़ी बुरी तरह प्रभावित कर रहा है। इसी विच व्हाट्सएप ने केंद्र सरकार नूं कहा है कि वह अपने प्लेटफॉर्म के उत्ते हिंसा फैलाने वाले झूठे संदेशों नूं रोकेगा। थानूं की लगता कि अजिही ही कार्रवाई फेसबुक ते होर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स नूं भी करनी चाहिए है? परमजीत जी, मैं महसूस करदा कि अज जिहड़ा सोशल मीडिया जिहनूं आपां डिजिटल मीडिया कहने आ वह बहुत शक्तिशाली हो चुका, वो दे नाल बहुत देशों विदेशों च लोग जिहड़े आ करोड़ां लोग है वह जुड़े हुए आ, वो इन्हां प्लेटफॉर्मां ते अपने विचार सांझे करदे आ, इन्हां प्लेटफॉर्मां तो बहुत सारे होर लोग जिहड़े आ तरह तरह की जानकारी लैंदे आ। इस मीडिया नूं नज़रअंदाज तां कीता नहीं जा सकता। हाँ, ये गल बिल्कुल ठीक है कि इस मीडिया की भी जवाबदेही होनी चाहिए है। जिदा टैलीविजन उपर कोई गलत खबर चलती है या कोई अफवाह फैलाने वाली खबर चलती है, अखबारों में कोई गलत खबर छप जाती है, तो उन्होंने जिम्मेवारी तय है। ये प्रेस कौंसल भी है, टैलीविजन चैनलों का भी एक अदारा है जिद शिकायत कर सकते हैं, देश के कानून भी है। पर जोड़ा सोशल मीडिया या डिजिटल मीडिया है यदि जवाबदेही बड़ी घट है। कुछ महीने पहला रौला पिया कि फेसबुक ने बहुत सारा डाटा जोड़ा किसी निजी कंपनी को वेच दिता सी, उस निजी कंपनी ने जिहड़ा वो अमरीका दियां चोणां विच कि जदों इंग्लैंड दे विच एक रायशुमारी होई सी कि इंग्लैंड नूं यूरोपीन यूनियन विच रहना चाहिए जां नहीं रहना चाहिए, उस निजी कंपनी ने उहदे विच वी जिहड़ा फेसबुक तो डाटा लिया सी उहदी उहने वरतों कीती सी। सो केंद्र सरकार नूं भी इह लगदा सी कि फेसबुक दे उपर जिहड़ा डाटा आ जे फेसबुक किसी निजी कंपनी नूं वेच देगी तां भारत दियां जिहड़ियां 2019 च लोक सभा दियां चोणां होणियां उहदे विच वी उस डाटे की दुरवरतों हो सकती है। इस करके भारत सरकार ने भी फेसबुक को इतराज प्रगट किया। सो इन्हां सारिया खबरों मुख रख के, इन्हां सारिया घटनावां मुख रख के जिहड़े साडे सोशल प्लेटफॉर्म है, चाहे वह फेसबुक है, चाहे वह ट्विटर है, चाहे वह यूट्यूब है, ये चाहे वह वट्सएप है, इन्हां सारे प्लेटफॉर्मां नूं यह यतन करने चाहिए है, ये जिहड़े प्रबंध यकीनी बनाने चाहिए है कि इन्हां उपर जिहड़ी आ गलत खबरां भी प्रसारित ना होण, हिंसा फैलाउण वालियां, अफवाहां फैलाउण वालियां, धार्मिक दंगे कराउण वालियां जानकारियां भी इन्हां दे उपर प्रसारित ना होण, ते इस तों अलावा इन्हां दे उपर जिहड़ा डाटा इन्हां दे कोल हुंदा उहदी किसी दूजी या तीजी कंपनी वालों दुरवरतों बिना की जाए। इस संबंध में केंद्र सरकार ने व्हाट्सएप ने जो भरोसा दिता एक चंगी शुरुआत है, बाकी यूट्यूब तो फेसबुक में भी इस तरह की जिम्मेवारी जी है वो अपनी संभालनी चाहिए है। मानक साहब, पिछले दिन स्थानक सरकारा ते सभ्याचारक मंत्री नवजोत सिंह सिद्धू ने हरीके झील विच साबका उप मुख्यमंत्री सुखबीर बादल द्वारा लियांदी गई पानी वाली बस नू नीलाम करन दा फैसला लिया है। सिद्धू का कहना है कि बस नू चलाना व्यवहारक नहीं है। मंत्री सिद्धू का यह फैसला कित्थों तक जायज है? परमजीत कौर जी, सुखबीर सिंह बादल जदों पंजाब दे उप मुख्यमंत्री सीगे अपने कार्यकाल दौरान उन्होंने हरीके झील च यह जिहड़ी तैरन वाली बस चलाउण दा फैसला कीता अते एक देश तो यह बड़ी महंगी बस मंगवाई सी। इस बस नूं हरीके झील विच चला के देखा गया, यह बहुत ही कामयाब
नहीं हुई अते उस तो बाद ए लगातार बस जड़ी खड़ी है ए सैर सपाटे नूं वधाउण लई हरीके झील च कोई बहुता कम करके दिखा नहीं सकी इसे करके व्यवहारक तौर पर इन्हें चलाना संभव नहीं है। नवजोत सिंह सिद्धू ने यह फैसला लिया कि इस बस नूं जड़ा नलाम करके बेच दिता जाए ये भावें कि कुछ एक लोगों को यह लगेगा कि नवजोत सिंह सिद्धू जिहड़े क्योंकि सुखबीर सिंह बादल दे खिलाफ है अकाली दल दे खिलाफ है इस करके उन्होंने इस तरह का फैसला लिया पर लगता यह है कि नवजोत सिंह सिद्धू का यह फैसला व्यवहारक है। अगर ये बस विक सकती है तो इन्हें वेच देना चाहिए क्योंकि हरीके झील च इस बस नूं चलाउणा व्यवहारक तौर पर संभव नहीं है। मानक साहब पंजाब सरकार ने बीबी राजिंदर कौर पठल नूं पंजाब राज योजना बोर्ड का उप चेयरमैन नियुक्त किया है उन्होंने एक कैबिनेट रैंक एक रुतबा प्रदान किया है इस बारे तुहाडा की कहना है। परमजीत जी रजिंदर कौर पठल पंजाब दे सीनियर आगू है गया पंजाब दे साबक मुख्यमंत्री है गया पर इस बार वो अपनी चोण जिहड़े आ हार गए सी ते हुण जिहड़े आ कुछ विरोधी धिर दे आगू कह सकते हैं कि उन्हां दी राजनीतिक बहाली लई जां चंडीगढ़ विच उन्हां नूं कोठी दई रखण लई जिहड़ा उन्हां नूं योजना कमिशन दा उप चेयरमैन बनाया गया पर एक पत्रकार दे तौर ते मैं महसूस करदा कि उन्हां दे तजर्बे तो लाभ लैण लई जेकर उन्हां नूं राज योजना बोर्ड दा उप चेयरमैन लगाया गया तो कोई गलत फैसला नहीं हैगा। पिछले दिनी जिहड़ा कैप्टन सरकार ने कैबिनेट दे विच बहुत सारे अहुदे जिहड़े आ उन्हां नूं लाभ वाली श्रेणी विचों बदल के होर श्रेणी विच पा दिता सीगा ते उस समय ही ये लगता सी कि बहुत सारे जिहड़े कांग्रसी विधायक आ जां होर जिहड़े सीनियर कांग्रेस दे आगू आ उन्हां नूं वख-वख कारपोरेशनां ते बोर्डां दे चेयरमैन लाया जाएगा ते इस संदर्भ विच वी तुसीं इस फैसले नूं देख सकदे आ। मानक साहब खबरां तां होर वी सी पर समां इजाजत नहीं दे रहा तुसीं साडे स्टूडियो विच आए अपने कीमती विचार दित्ते इस दे लई तुहाडा शुक्रिया धन्नवाद जी।